بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا صدق الله العظيم. یہ سورہ کہف کی دو آیتیں ہیں. چند ہفتوں سے اصحاب کہف کا واقعہ چل رہا ہے. یہ چند نوجوان تھے جو اس زمانے کے ظالم بادشاہ سے خوف کھا کر اپنی ایمان کی حفاظت کے لیے ایک غار میں جا کر چھپے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو غار کے اندر 309 سال تک سلا دیا. 309 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بیدار کیا. تو ظالم بادشاہ کا کیا ظلم تھا اور ان کی ایمان کی کیا حالت تھی, کچھ آیتوں میں اس کو بیان کیا. بادشاہ کے پاس سے جا کر غار میں وہ چھپے, اس کو بیان کیا. غار میں ان کے کچھ واقعات ہوئے, اس کو بیان کیا. وہاں سے چند سالوں کے بعد وہ بیدار ہوئے, اس واقعے کو بیان کیا. بیدار ہونے کے بعد اب کیا واقعہ پیش آیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلی والی آیتوں کے اندر اس کو بیان کیا. اور ابھی جو واقعہ پیش آیا تھا اس کے بعد اس کو بیان فرما رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, جس طرح ہم نے ان کو لمبی مدت سلایا اور پھر جگایا, اسی طرح سے ہم نے ان اصحاب کہف پر لوگوں کو مطلع کر دیا. جو لوگ نہیں جانتے تھے ان سب کو اصحاب کہف کی حالت کو بیان کیا. وہ جو غار کے اندر سوئے ہوئے ہیں اس کو لوگوں پر ہم نے کھول دیا, تاکہ من جملہ اور فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی حاصل ہو کہ وہ لوگ یقین کے ساتھ جان لے اس بات کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ حق ہے, یعنی بعث بعد الموت, مرنے کے بعد اٹھنے کا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کے ساتھ وعدہ کر رکھا ہے, یہ وعدہ حق ہے, اس کو جان لے یقین کے ساتھ. اور یہ بات بھی جان لے کہ قیامت اس میں کوئی شک نہیں ہے, یعنی قیامت آنے والی ہے. آگے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وہ وقت بھی یاد کرنے کے قابل ہے جس وقت تک وہ لوگ اصحاب کہف کے معاملے میں آپس کے اندر جھگڑنے لگے. لہذا کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ ان کے پاس عمارت تعمیر کی جائے. ان کا رب ان کے اس اختلاف کو اچھی طرح جاننے والا ہے. اور وہ لوگ جو ان کے معاملے میں غالب تھے, یعنی اہل حکومت, انہوں نے کہا کہ ہم ضرور بضرور ان کے پاس ایک مسجد بنائیں گے. یہ ایک آیت ہے, اس میں یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جس وقت یہ لوگ غار کے جانب نکلے تھے اس وقت دقیانوس نامی بادشاہ موجود تھا اور وہ لوگوں کے اوپر بہت زیادہ ظلم کیا کرتا تھا, اور ظلم ان لوگوں پر کیا کرتا تھا جو اللہ کو ماننے والے تھے, توحید کا اقرار کرنے والے تھے,
रिसालत का इकरार करने वाले थे, ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दिया करता था। ये लोग भी यही समझे कि हम अगर अपने इस अकीदे पर बाकी रहते हुए इस मकाम पर रहेंगे तो ये बादशाह हमें भी तकलीफ़ देगा, इसलिए मुनासिब ये है कि हम किसी गार के अंदर जाकर छुप जाए। चुनांचे ये लोग गार के अंदर जाकर छुप गए। वहाँ अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें नींद तारी की इनके ऊपर और 309 साल तक बराबर ये सोते रहे। उसके बाद फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इनको बेदार किया और ये जो बेदार हुए हैं इनकी इत्तला अल्लाह तबारक व ताला ने दूसरे और लोग जो आसपास में रहते थे वहाँ का जो बादशाह था तो इनको भी मुत्तले किया। चुनांचे अब 900 साल गुजर गए थे, दकियानूस ख़त्म हो चुका था, उसके बाद कई सारे बादशाह ख़त्म हो चुके थे। उस वक्त जो बादशाह था उसके मुतालिक ये बात बयान की जाती है कि वो नेक साले आदमी था, तौहीद परस्त था और वो रिसालत का इकरार करता था और वो अल्लाह तबारक व ताला को मानता था और उसके नाम के मुतालिक बेदो सीस नाम उसका बयान किया गया है। अल्लामा मज़हरी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका नाम बेदो सीस बयान किया है। ये नेक साले बादशाह था, लेकिन ये नेक साले था, इसकी रियाया भी नेक साले थी, लेकिन कुछ लोग तो होते हैं जो अल्लाह को न मानने वाले होते हैं, इसलिए इनके रियाया के दरमियान के अंदर इख्तिलाफ़ हो गया। बाज़ लोग ये कहते थे कि जब हम मर जाएंगे उसके बाद हमें गाड़ दिया जाएगा या हमको जलाकर राख कर दिया जाएगा, तो गाड़ने के बाद जब हम मिट्टी हो जाएंगे और मिट्टी होकर दुनिया के अंदर इस तरह से फैल जाएंगे तो फिर हम दो मर्तबा किस तरह उठाए जाएंगे। इसलिए वो ये कहते थे कि हम जब दूसरी मर्तबा उठाए जाएंगे तो जो असल जिस्म इस दुनिया के अंदर जिस जिस्म में हमारी रूह है उस रूह के साथ हम नहीं उठाए जाएंगे, बल्कि सिर्फ अल्लाह ताला रूहों को अपने पास जो रखा है उन रूहों के ज़रिए से अल्लाह तबारक व ताला बाज़ पुरस करेंगे और उसी के साथ हम उठाए जाएंगे। दूसरे जो बाज़ लोग थे तौहीद परस्त थे, उनका ये अकीदा था कि नहीं, वो जो अजसाम हैं जो गल सड़ कर जो है खाक हुए हैं, राख हुए हैं और वो मिट्टी हुए हैं, अल्लाह तबारक व ताला उन्हीं को दूसरी मर्तबा जो है जिस्म की शक्ल देगा और ये रूहे अल्लाह ताला उसके अंदर दाखिल फरमाएंगे और पहली शक्ल और हालत के अंदर अल्लाह तबारक व ताला जो कयामत के बाद उठाएंगे। तो गोया ये इख्तिलाफ था और ये इख्तिलाफ बहुत ज़ोरों पर उनके दरमियान में चल रहा था। अब उनकी वो लोग जो है आपस के अंदर इख्तिलाफ के सबब से बादशाह इनके दरमियान में फैसला कैसा करें ये समझ नहीं पा रहा था, इसलिए कि दलील मौजूद नहीं थी बादशाह के पास भी। लिहाजा बादशाह तंग आकर ताट के कपड़े उसने पहन लिए और राख के ऊपर बैठकर अल्लाह के सामने इलाह और जारी करने लगा और रोने लगा कि अल्लाह तबारक व ताला एक ठोस दलील के ज़रिए से हमें ये बतला दे और हम पर ये बात वाजे कर दे ताकि हम उस ठोस दलील के ज़रिए से बास बादल मौत वाले अकीदे को लोगों के सामने पेश कर सके और लोगों को इसका यकीन आ जाए, जो लोग मुनकिर हैं उनको यकीन आ जाए और जो लोग बास बादल मौत का इकरार करते हैं उसको मानते हैं उनके ईमान के अंदर ताजगी हो जाए। जिन लोगों को जो बात पहले से मालूम होती है अगर वो बात उनके सामने दलील के ज़रिए से वाजे हो जाए तो उनका यकीन बढ़ जाता है, और जिन लोगों को मालूम नहीं होता है या ये कि जो लोग उस पर यकीन नहीं रखते हैं दलील के ज़रिए से उस बात को जब साबित किया जाए तो लोग जो है उसको मान लेते हैं, उस पर यकीन कर लेते हैं। तो बादशाह का भी मंशा यही था कि कोई ऐसी वाज़े दलील जो बास बादल मौत के ऊपर हो ताकि वो वाज़े हो जाए, तो जो यकीन नहीं रखते हैं अकीदा नहीं रखते हैं वो अकीदा रखने लगे इस दलील के सबब और जो अकीदा रखते हैं उनके ईमान के अंदर बढ़ोतरी हो जाए। वो अल्लाह तबारक व ताला के सामने ये दुआ कर रहा था। अल्लाह तबारक व ताला ने इस बादशाह के दुआ के कबूलियत के असबाब इस तरह फरमाए कि उधर जो गार में जो लोग सोए हुए थे ये चंद लोग 309 साल तक सोते रहे, अल्लाह तबारक व ताला ने उनको बेदार किया। वो जब बेदार हो गए तो अब उनको भूख लगी हुई थी, जैसे कि गुज़श्ता हफ्ते में ये गुजर चुका है, भूख लगी हुई थी। उन्होंने जो है अपने पास जो सिक्का था 309 साल पुराना वो एक सिक्का देकर तमलीखा से ये कहा कि जाओ सामान लेकर आओ बाज़ार से।
लेकिन देखो जाने आने के अंदर कोई ऐसी हरकत मत करना कि लोगों के लोगों को हमारे हाल की खबर लग जाए। इसलिए बहुत संभल कर जाना, बहुत संभल कर मामला करना और संभल कर मामला कर वापस आना। और जब माल खरीदने लगे तो देखना हलाल भी होना चाहिए, कम पैसे में ज़्यादा भी आना चाहिए और इसी तरह से वो माल साफ़ सुथरा भी होना चाहिए। ऐसा माल तुम लेकर आ जाना। चुनांचे ये तमली का माल लेकर जब गया बाजार में पहुंचा, देखा कि वहाँ की सूरत हाल तो बदल चुकी है, कोई शनासा नहीं है कि जिसको जाना पहचाना जाए, क्योंकि 309 साल गुजर चुके थे, जिनको जानते थे तो वो तो मर चुके थे। अब ये नई कौम यहाँ आई हुई थी, उनमें से किसी को जानते नहीं थे, पहचानते नहीं थे। शहर की सूरत हाल बदल चुकी थी, दरवाजे वगैरह भी बदल चुके थे। ये परेशान हुआ। उसके बाद उसने एक जगह पर अपने खाने का सामान खरीद लिया और खाने के सामान के संबंध में उसने अपना वो सिक्का दे दिया जो अपने पास रुपए मौजूद थे। उस दुकान के मालिक ने जब देखा तो उसको ताज्जुब हुआ कि ये दकियानूस के ज़माना, 309 साल पुराना ज़माने का ये सिक्का ये लेकर आया है, क्या बात है। तो आसपास जो दुकानें थे उन लोगों को उसने बताया, सब ने मिलकर जो है उस पर दबाव डाला कि तुम बतलाओ कि ये तुम सिक्का कहाँ से लाए हो, हो ना हो तुमको कोई खजीना मिला है जिसमें से तुम ये लेकर आए हो, हमें उसका पता दो। वो कहने लगा कि ना मुझे कोई खजीना मिला है और ना मैं किसी जगह से ये पैसा लाया हूँ, बल्कि मेरा अपना पैसा है, मैं उसको लेकर आपके पास आया हूँ। लोग मानने के लिए तैयार नहीं हुए, लोगों ने उसके ऊपर बहुत दबाव डाला और मजबूरन उसको पकड़ कर ये जो बादशाह था बेदोसिस, उस बादशाह के पास ये लोग उसको लेकर गए। बादशाह ऐसे भी तो अल्लाह से दुआ कर रहा था कि कोई दलील पेश आए। बादशाह ने जिस वक्त वो तख्त पर फाइज हुआ तो उस बादशाह ने अपने खजाने के अंदर जो पुराना माल मत्ता था, सामान था, जो कागजात थे उसको तलाश किया और जो है उसकी जांच पड़ताल ली ताकि मालूम पड़े कौन सी चीज़ कहाँ है। तो उसमें उसको ये तख्ती मिल गई कि दकियानूस के ज़माने में कुछ मुवाहिद थे, अल्लाह वाले थे, कुछ अल्लाह को मानने वाले थे और ये चंद अफराद थे और ये उसके डर से घबरा कर एक गार के अंदर जाकर छुपे थे और उनके नाम ये हैं और उनके पते ये हैं और ये अल्लाह परस्त लोग थे। जब भी ये मिल जाए तो इनको गिरफ्तार किया जाए, ये हुकूमत के बागी लोग हैं। ये तख्ती इसको मिली हुई थी, लेकिन चूँकि ये भी अब मुवाहिद था इसलिए इसको भी इन लोगों की तलाश थी कि ये कौन लोग हैं, क्या है, इनके मालूम हो जाए। चुनांचे जब तमलीखा को इस बादशाह बेदुसीस के पास लाया गया तो उसने देखने के बाद सबसे पहले उससे ये सवाल किया कि भाई सही सही बताओ तुम्हारा क्या हाल है। इस तमलीखा को बादशाह ने जब तसल्ली दी, ठीक ठाक बात कही कि मैं भी मुवाहिद हूँ, हमारे मानने वाले भी मुवाहिद है और हमने कुछ लोगों की हालत एक तख्ती के ऊपर या लिखे हुए थे उसको पढ़ा है। अब इसके मुतालिक ये तख्ती किसने लिखी थी? बाज़ लोगों ने यह कहा कि दकियानूस ने बजाते खुद लिखवाई थी और अपने शाही खजाने के अंदर उसको जमा कर रखा था। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि खजानचे के कुछ लोग ऐसे भी थे जो नेक साले थे, अल्लाह परस्त थे, लेकिन वो अपनी हालत को दकियानूस के ऊपर जाहिर नहीं किए हुए थे। उन्होंने इस तख्ती को लिखा और लिख कर जो इस खजाने के अंदर महफूज रखा था कि बाद में किसी ज़माने में जब लोग नेक साले आए तो उस वक्त उनको इनकी हालत, उनका जो ये काम है वो मालूम पड़ जाए। चुनांचे ये बादशाह ने उसको पूरा दिलासा दिलाया। तमलीखा ने फिर सच बात बतलाई कि हम दकियानूस बादशाह के डर से जाकर गार के अंदर छुपे हुए थे और वहाँ हम जो है तकरीबन कई सालों तक सोते रहे, अब मैं बेदार होकर आया, हमारे पास वो पैसा था, हमको मालूम नहीं था, हम बाहर आए और मुझे जो है लोग पकड़ कर ले आए। बादशाह ने और तसल्ली दी और कहा कि कोई बात नहीं, तुम मुझे तुम्हारे अफराद के पास किस गार में है ज़रा उसको बतलाओ, चलो साथ में। चुनांचे बादशाह अपने कुछ लोगों के साथ उनको लेकर गार के पास पहुंचा। जब वो गार के पास पहुंचा तो तमली खां ने ये कहा कि देखो तुम अगर अंदर जाओगे तो वो लोग ये समझेंगे कि जालिम बादशाह हम पर चढ़ा आया है और वो परेशान हो जाएंगे, इसलिए उनको परेशान न किया जाए, मैं अंदर जाता हूँ और अंदर जाकर उनको मुकम्मल हालत बयान करता हूँ, फिर जो है आपके इस्तकबाल वो करेंगे। चुनांचे इजाज़त दी गई, तमलीखा अंदर गया, उसने अपने भाई को इत्मीनान दिलाया और अपने भाइयों से कहा कि देखो ये बादशाह नेक साले आदमी है, मुवाहिद है, वो अच्छी तरह से दीन को जानने वाला है, अल्लाह को पहचानने वाला है और वो आपसे मुलाकात करने के लिए, हमसे मुलाकात करने के लिए आया है और अपना हाल सब लोगों के ऊपर जाहिर हो चुका है। अब यहाँ से रिवायतें मुख्तलिफ हो गई।
कुछ लोगों ने यह कहा कि वो बादशाह के इस्तकबाल के लिए बाहर निकले, बादशाह का इस्तकबाल किया, बादशाह का इस्तकबाल करने के बाद सारे हालात बादशाह के सामने सुनाए और फिर बादशाह से इजाज़त लेकर वो रुख्सत हुए अपने गार के अंदर। और बाज़ लोगों ने यह कहा कि नहीं, जिस वक्त तमलीखा ने उनको ये बातें कही तो अल्लाह तबारक व ताला ने सबको वफात दे दी और वो उसी जगह पर मर गए। लेकिन बाज़ लोगों ने यह कहा है कि उनसे मुलाकात हुई, बादशाह का इस्तकबाल किया, उनको अंदर बुलाया और बादशाह को सब हालत सुना दी। उसके बाद जब बादशाह चला गया तो वो लोग आराम करने लगे और उनको अल्लाह तबारक व ताला ने वफात दे दी। तो वफात होने के बाद अब इख्तिलाफ पैदा हो गया, इख्तिलाफ ये पैदा हो गया कि अब इनके घर के दरवाजे को किस तरह से बंद किया जाए। तो कुछ लोग तो थे नेक साले, वो लोग ये कहने लगे कि इस घर के दरवाजे के ऊपर कोई इमारत यादगार के तौर पर तामीर कर दी जाए। अब फिर इमारत किस चीज़ की तामीर की जाए, इसमें इख्तिलाफ हो गया। बाज़ लोग ये कहने लगे कि भाई इमारत तामीर की जाए, लोग आए यादगार ताज़ा करे देखे ये, और ये कौन थे जो उनको मानने वाले उनकी परस्तिश करने वाले। तो कुछ लोग ऐसे भी थे जो उनको मानने वाले थे, उनका चढ़ावा चढ़ाने वाले थे। बाज़ लोग ऐसे थे कि 7 रोटी बनाते थे और 8वीं रोटी जो है बनाकर कुत्ते को डालते थे, जैसे कि हम 11वीं करते हैं हज़रत पीर रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक। तो इस तरह से उस ज़माने में भी थे जो रसूमात और खुराफात के अंदर कुछ लोग मुब्तला थे। तो उन लोगों ने यह राय दी कि यहाँ एक इमारत तामीर की जाए कि कुछ लोग आए देखे और इनसे इबरत हासिल करे वगैरह। लेकिन वहाँ जिन लोगों का गलबा था, जैसे कि बादशाह है नेक साले बादशाह, इसका गलबा था, अल्लाह तबारक व ताला इस मकाम पर यह फरमा रहे कि उनका रब उनके इस इख्तिलाफ को जानता है, खूब अच्छी तरह से जानने वाला है। इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ हुआ, फिर जिन लोगों का गलबा था यानी अहले हुकूमत थे, जिनके हाथ में हुकूमत की बात दौड़ती, उन्होंने कहा कि नहीं, हम यहाँ इस मकाम पर एक मस्जिद बनाएंगे। चुनांचे उस मकाम पर मस्जिद बनाई गई यानी उसके दरवाजे पर, ताकि घर के अंदर जो लोग महफूज थे, घर के अंदर जो लोग महफूज थे, दरवाज़ा अगर हो जाए तो अब वो उनके लिए कब्र की हैसियत हो जाए और कोई उन तक पहुँच ना पाए, इसलिए मस्जिद बना दी गई। लोग वहाँ आते थे, नमाज पढ़ते थे और वो लोगों को यकीन आता था बास बादल मौत का, कि ये वो लोग हैं जो 309 साल तक सोते रहे, अल्लाह ने इनके जिस्मों को बराबर महफूज रखा, इनके रूहों को अपने पास रखा, दुनियावी जिंदगी के बाकी रखने के लिए दुनियावी असबाब में से कोई सबब इनके पास मौजूद नहीं था, उसके बावजूद अल्लाह तबारक व ताला ने 309 साल तक उनको बाकी रखा और उसके बाद उनके अंदर रूहें डालकर उनको जिंदा किया। तो बस जब ये बात हो सकती है तो मरने के बाद जब दफन कर दिया जाए और दफन होने के बाद उन अल्लाह ताला ने जो रूहें अपने पास रखी है तो दोबारा क्यों अल्लाह तबारक व ताला उनको जिस्म बनाकर उसमें नहीं डाल सकते हैं। जब जिस्म को महफूज रख सकते हैं तो गले सड़े जिस्म को फिर दोबारा पैदा कर कर उसमें जो है जान डाल सकते हैं। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला इन आयतों के अंदर ये बात बयान फरमा रहे हैं कि जिस तरह से हमने उनको सुलाया और ये सुलाना हमारी कुदरत की निशानियों में से था, फिर हमने उनको बेदार किया तो ये बेदार करना भी हमारी कुदरत की निशानियों में से था, और एक बात इसी तरह से लोगों को इनके हालात पर मुत्तले करना जिंदा होने के बाद कि ये जिंदा हो चुके हैं और ये दकियानूस के ज़माने के हैं वगैरह, इन सारी बातों पर लोगों को मुत्तले करना ये भी हमारी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। और इस तरह से बेदार करने का मकसद क्या है, अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि बहुत से फवाइद हैं, मिन जुमला उन फ़ायदों में से एक फ़ायदा ये है कि लोग जिनको बास बादल मौत पर यकीन था उनके यकीन में ज़्यादती आ जाए इस वाक़े को देखने के बाद, और जो लोग यकीन नहीं करते थे, नहीं मानते थे मरकर उठने को, बास बादल मौत को, तो वो लोग इस वाक़े को देख कर यकीन कर जाए। अब जो लोग इस वाक़े को नहीं मानते थे, जब वो देखेंगे कि 309 साल एक लंबा ज़माना है, उस ज़माने तक अल्लाह ने उनके जिस्मों को महफूज रखा, खाने के लिए कोई चीज़ नहीं उनके पास, पीने के लिए कोई चीज़ नहीं, 900 साल तक भूखे प्यासे सब है, फिर सूरज जो है उनके लिए जब निकलता तो उनसे कट कर जाता और उनको तकलीफ ना पहुँचाता, उनके बदन को अल्लाह ताला करवटें देते रहे, वो गले सड़े नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदा रखा और फिर रूहें डालकर सुलाया, फिर जो है अल्लाह ताला ने उनको बेदार किया। तो 300 साल के बाद जब अल्लाह बेदार कर सकते हैं तो ये जो यकीन रखने वाला नहीं है बास बादल मौत पर, वो यकीन कर लेगा कि अल्लाह ताला मरने के बाद उठाने वाले हैं। इसलिए
मोमिनों का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अकीदा वाज़े किया, फरमाया कि बास बादल मौत ये हक है, यानी मरने के बाद हम सबको उठना है, ये बात हक है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी अकीदे को ठोस तरीके पर दलील के जरिए से, जो हिस्सी दलील है उसके जरिए से साबित कर दिया कि बास बादल मौत हक है। उसी कहते बहुत से और फवाइद है, उन फवाइद में से एक फायदा ये भी है मरने के बाद उठाए जाना इसका यकीन आ जाए। और दूसरा वअन्नस साअत अला रैब फिया, और कयामत इसमें कोई शक नहीं है, कयामत वाकई होने वाली है, ये बात पर भी यकीन आ जाए। इसलिए कि बाद बादल मौत उठना है तो एक दिन जो है ये दुनिया ख़त्म होनी है, उसके ख़त्म होने के बाद ही तो उठाया जाएगा। लिहाजा जब ये दुनिया ख़त्म होने वाली है तो इस दुनिया को ख़त्म करने के लिए जो सूर फूका जाएगा, और ये सूर फूकने के बाद जब ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, इसी का नाम जो है कयामत है। लिहाजा इसके बाद तो दो चीज़ों के अकीदे ठोस हो जाए, और जिनके पास अकीदा ठोस है उसके अकीदे के अंदर ज़्यादती पाई जाए। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस वाक़े को रोनुमा फरमाया, उनके ऊपर जाहिर फरमाया। अब बादशाह ने भी फिर लोगों के दरमियान में इस दलील के ज़रिए से सख्ती बरतनी शुरू की। जो लोग क़यामत का कोई तसव्वुर नहीं रखते थे, बादशाह ने इन लोगों के ऊपर सख्ती करना शुरू कर दिया और उनको इस अकीदे के ऊपर जमने की तालीम देना शुरू की, इस मामले में सख्ती करना शुरू की। चुनांचे ये मामला तो पेश आया, वो इंतकाल कर गए, अब लोगों के दरमियान में इख्तिलाफ़ हुआ कि अब क्या करना है, किस तरह से इनको महफूज किया जाए। तो वही फिर दो राय पैदा हो गई। बाज़ कहने लगे इमारत तामीर की जाए, जो इमारत तामीर तो किस चीज़ की जाए, तो कुछ नहीं है, कहा कि ठीक है जो एक इमारत बनाई जाए, लोग आकर जो है उस पर दीदार करते रहे और इनकी याद ताज़ा करते रहे। लेकिन जो हुकूमत अहले हुकूमत थे उन्होंने ये कहा कि नहीं, यहाँ मस्जिद बनाएंगे। पहली आयत के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने इस वाक़े को बयान किया है। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाते हैं वकज़ालिका अअसरना अलैहिम, अअसर ये असर से आया है और असर के असल माने हैं फिसलने के, और उसको जब बाबे इफ़ाल के अंदर ले जाएंगे असर कर देंगे तो उसके माने होंगे मुत्तले होने के। तो इसी तरह से, यानी किस तरह से, जिस तरह से हमने इनको सुलाया और उनको बेदार किया, ये सुलाना और बेदार करना हमारे कुदरत की निशानियों में से है, इसी तरह से हमने इनके ऊपर लोगों को मुत्तले कर दिया, ये मुत्तले करना भी हमारी कुदरत की निशानियों में से है। अब उनको मुत्तले क्यों किया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते लियालमू अन्न वअदल्लाहि हक्कुन, ताकि वो लोग यकीन कर ले, या जो यकीन करते हैं उनके यकीन के अंदर ज्यादती आ जाए कि अल्लाह तबारक व तआला का वादा, और वो कौन सा वादा, बास बादल मौत, मरने के बाद दोबारा उठाए जाने का वादा हक्कुन सच है। वअन्न साअत ला रैब फीहा, और कयामत उसमें कोई शक नहीं है, कयामत भी वाकई होने वाली है, इसमें शक करने की ज़रूरत नहीं किसी को, एक दिन ये दुनिया ख़त्म होनी है। गोया ये दो बातों का यकीन उनको आ जाए, इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने इस वाक़े को रोनुमा किया। अब आगे जो दूसरा वाक़या पेश आया था उसको बयान फरमा रहे कि इद, वो वक्त भी काबिल ज़िक्र है जिस वक्त कि वह असहाब कहफ़ के मामले में आपस के अंदर इख्तिलाफ़ करने लगे। आपस के अंदर वो लोग क्या इख्तिलाफ़ करने लगे, आपस के अंदर ये इख्तिलाफ़ करने लगे कि भाई अब इनके गार के दरवाजे को किस तरह से बंद कर दिया जाए। बाज कहने लगे कि इमारत तामीर की जाए, फिर इख्तिलाफ़ हुआ तो इमारत तामीर करेंगे तो किस चीज़ की इमारत तामीर करेंगे। कोई कहने लगा कि यादगार के लिए एक इमारत तामीर करो, कोई कहने लगा कि कुछ इनके कतबे बनाए जाए, फिर नाम और उनके जो है पते वगैरह उस पर लिख दिए जाए और उसको लगा दिया जाए। वो वक्त भी काबिल ज़िक्र है कि जिस वक्त वह आपस में उनके मामले के अंदर झगड़ने लगे। फ़कालू, बस बाज़ लोगों ने यह कहा कि तुम उनके पास एक इमारत तामीर कर लो। अब ये जो इख्तिलाफ़ कर रहे थे नाम के मामले में, किस चीज़ की तामीर होनी चाहिए इसके मामले में, रब्बुहुम आलमु बिहिम, उनका रब उनके इस इख्तिलाफ़ को अच्छी तरह जानता है, यानी इनके नाम क्या थे, इनके पते क्या थे, यहाँ क्या बनाना चाहिए, और वो जो इख्तिलाफ कर रहे बनाने के मुतालिक उनका रब इसको खूब अच्छी तरीके से जानता है। आगे फरमा रहे قال الذين غلبوا على امرهم, वो लोग जो इनके मामले पर गालिब आ गए यानी हुकूमत वाले, उन्होंने ये कहा لنتخذن عليهم مسجدا, अलबत्ता ज़रूर ब ज़रूर हम उनके पास मस्जिद बना देंगे। लिहाजा वह एक मस्जिद बनाई गई
लोग उसके अंदर आकर नमाज पढ़ते रहे। अब यहाँ एक बात ये बयान की गई है, क्या कब्रिस्तान के अंदर कोई बड़े अल्लाह वाले बुजुर्ग वगैरह हो या कोई अल्लाह वाले किस मकाम पर दफन हो गए हो तो उस जगह पर मस्जिद बनाई जा सकती है? तो बड़े बड़े उलमाए किराम ये कहते हैं कि ऐसी जगह पर मस्जिद बनाना मकरूह है, ऐसी जगह पर मस्जिद बनाना नहीं चाहिए। कुछ उलमाए किराम ये कहते हैं कि इस वाकये से ये दलील मिलती है कि ऐसी जगह पर अगर मस्जिद बनाई जाए तो कोई हर्ज नहीं है। असल वाकया ये है कि कब्रिस्तान के मामले में बहुत सारी चीज़ों के अंदर हमसे गफलत होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गफलतों के ऊपर हमें मुतनब्बे किया है अहादीस के अंदर। सबसे पहली ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई कि कब्रों को पुख्ता न बनाया जाए। कब्रों को पुख्ता बनाने का तरीक़ा तो एक ये है कि उसके चारों जानिब से पुख्ता दीवार बनाई जाए और दरमियान में कुछ खाली हिस्सा छोड़ा जाए। ये भी इसमें दाखिल आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी मना किया है। या फिर कब्रों को संगे मरमर वगैरह के ज़रिए से मुकम्मल कब्रों को पुख्ता बनाया जाए, इससे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। या फिर उस कब्र के ऊपर इमारत ही तामीर कर दी जाए जो दरगाह के शक्ल में हुआ करती है, इसको भी जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा कि अली जिस मकाम पर भी तुम जाओ, इनको जब भेजा गया था ममालिक के फतुहात के लिए, तो जिस मकाम पर भी जाओ और तुम देखो कि कब्र को पुख्ता किया गया है तो उस कब्र को मिटा दो। मिटा दो मतलब ये कि उसकी पुख्तगी को ख़त्म कर कर उसको सीधा साधा कर दो, और अगर उस पर गुंबद वगैरह बनाया गया है तो उसको ढहा दो, गिरा दो और जो है उसको ख़त्म कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बात ये बयान फरमाई कि कब्र को पुख्ता नहीं बनाया जाएगा। दूसरी बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र से मुताल्लिक ये बयान फरमाई कि कब्रिस्तान के अंदर चरागाह नहीं किया जाएगा, यानी कब्रिस्तान में चिराग लगाना और हर रोज़ जाकर उसमें तेल डालना और तेल डालकर जो है कब्रिस्तान को रोशन करना, इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अब कोई बुजुर्ग अल्लाह वाले उनकी भी कब्र हो तो उनकी कब्र के पास भी जाकर चिराग जलाना, उसके अंदर तेल डालना या ये मन्नत मानना कि अगर मेरा फला काम हुआ तो मैं जाकर जो है चरागा करूँगा, वहाँ जाकर अपना एक चराग रखूँगा, ये सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात के ख़िलाफ़ है। चरागाह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। तीसरी बात यह कि कब्र के ऊपर फूल हार वगैरह डालना, इससे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। बाज़ लोग फूल हार वगैरह के लिए दलील पकड़ते हैं उस वाक़े को जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पेश आया। वो वाक़या क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे तो दो आदमियों को, दो कब्र वालों को अजाब हो रहा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जाना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि टहनी ले आओ। फिर वो टहनी जो लाए उसके दो टुकड़े किए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और एक कब्र पर गाड़ा और दूसरे कब्र पर डगाड़ा। सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने ये क्यों किया? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक ये तर है उनके अजाब के अंदर तकफीफ होगी। इसलिए इससे दलील पकड़ते हुए बाज़ लोग फूल डालते कब्रों के ऊपर। ये सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन दो कब्रों वालों के हाल को बतलाया गया था कि इनको अजाब हो रहा है। हमें तो नहीं बतलाया गया है इनको अजाब हो रहा है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से टहनी उनको गाड़ी, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत थी। अब हम इससे ये इस्तदलाल नहीं कर सकते हैं कि हम भी जो है कब्रों के ऊपर फूल को डालें। हम तो किसके कब्र पर फूल डाल रहे हैं? बुजुर्ग के कब्र पर फूल डाल रहे हैं। किस लिए? ताकि ये फूल उनके ऊपर गिर खुश करना हो उस वक्त कब्र का अजाब। अगर ये अकीदा रखते हैं तो हमारा अकीदा तो ये हुआ कि अल्लाह वालों को कब्र के अंदर अजाब होता है, जबकि अल्लाह वालों का कब्र के अंदर अजाब नहीं होता है। तो हमारा इस तरह से ये फेल करना गलत हो जाएगा, इसलिए हमें इससे बचना चाहिए। फिर ये बात कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन को इसका हुक्म नहीं दिया कि तुम इस तरह से करो और इस तरह से करने से अजाब हल्का होता है, ऐसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम नहीं दी। बल्कि कब्रों के पास दरख्त वगैरह लगाने को कि जिसके सबब से जब आदमी आए तो उसको ऐसा लगे कि मैं तो एक घूमने की जगह पर आया हूँ, तो ऐसे कब्रिस्तान को बनाने से मना किया है। कब्रिस्तान को तो बोसीदा रखना चाहिए ताकि आने वाला जब देखे तो उसको जो है उस कब्रिस्तान को देखकर इबरत हो जाए कि मुझे मरना है और ऐसे वैरान जगह पर मुझे आना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फूल वगैरह डालने से मना किया है। इसी तरह से
कब्रों को चूना लगाना, जस करना, इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। कुछ लोग वो होते हैं जो जाकर जो कब्रों को चूना वगैरह लगाते हैं, उससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया हदीस के अंदर सरा। इसी तरह से औरतों को कब्रस्तान में जाने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि औरतें कब्रस्तान नहीं जाएगी, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको भी मना फरमाया है। और नीज कब्रों को सजदा करने से भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहले अम्बिया अलैहिस्सलाम के लोग कौमों के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला ने लानत बरसाई इसलिए कि उन्होंने अपने अम्बिया अलैहिस्सलाम के कब्रों को सजदागाह बनाया। लिहाजा किसी भी वली के कब्र पर जाकर सजदा करने की इजाज़त नहीं है, सजदे ताज़ीम करना भी उसकी भी इजाज़त नहीं है। हाँ, जब किसी अल्लाह वाले के कब्र पर आप जाएंगे तो वही तरीका जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को सिखलाया, अस्सलाम वालेकुम या दार कौमिन मुमिनीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम ललाहिकून नसअलुल्लाह लना व लकुम अलआफिया, ये दुआ पढ़ेंगे। इसके अलावा जो दुआ रिवायत से साबित है उन दुआओं को पढ़कर, वहाँ कुछ पढ़कर बख्शने का वगैरह जो तज़किरा आया है वो कर सकते हैं। उसके अलावा सजदा वगैरह करना, इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। बहुत से लोगों का मसला ये होता है कि कब्रों पर जाकर सजदा करते हैं। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफात का वक्त आया तो आपके मुंह खुश्क हो रहा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी इफाके में आते थे तो उस वक्त ये कहा करते थे, पहले अम्बिया अलैहिस्सलाम की कौम पर अल्लाह तबारक व ताला ने लानत बरसाई है इसलिए कि उन्होंने अपने अम्बिया की कब्रों को सजदागाह बनाया। और ये बार बार कहते थे, खास इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र को सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सजदागाह न बनाए, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात बार बार कहा करते थे। अल्लाह तबारक व ताला हमें इन खुराफात से महफूज फरमाए। आगे जो है दूसरी आयत है, उस दूसरी आयत के मुतालिक अब असहाब कहफ की तादाद के मुतालिक बात बयान की जा रही है। देखिए ये बात याद रखे, ख़ास तौर से कुरान और हदीस के अंदर असहाब कहफ की सरी तादाद कितनी है इसका कोई तज़किरा नहीं है। 8 थे, 10 थे, 15 थे, कितने थे किसी को कुछ मालूम नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला ने भी कुरान मजीद के अंदर सराहत के साथ उनकी तादाद को नहीं बयान किया है, बल्कि उनके तादाद के मुतालिक पहले दो कौल बयान किए। पहला कौल तो यह बयान किया कि 3 थे और चौथा उनका कुत्ता था। दूसरा कौल ये बयान किया कि 5 थे और छठा उनका कुत्ता था। तो गोया ये दो कौल हुए, 3 का और 5 का, जिनमें चौथा कुत्ता और छठा कुत्ता था। ये जो है दो कौल बयान किए, लेकिन ये दो कौल अल्लाह तबारक व ताला ने नहीं बयान किए, वो लोगों के दरमियान में जो मशहूर था और लोगों के दरमियान में जो इख्तिलाफ था, जैसे कि अभी लोगों के दरमियान में उनके नामों उनके पतों के दरमियान में इख्तिलाफ हुआ था, उन्हीं के दरमियान में इख्तिलाफ भी था कि ये तादाद में कितने हैं। कुछ लोग ये कहते थे कि 3 है चौथा कुत्ता है, कुछ लोग कहते थे 5 है छठा उनका कुत्ता है। तो ये दो कौल बयान करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने इनकी तरदीद की, कैसे, रजमम बिल गैब कहकर, यानी ये लोग बगैर देखे अपनी जानिब से हांक रहे हैं। रजम कहते हैं पत्थर वगैरह या तीर वगैरह फेंकने को, और बिल गैब के माने आते हैं बगैर देखे, यानी बगैर इल्म के ये लोग अपने ज़ुबान से झूठी तीरें फेंक रहे हैं कि 3 है चौथा कुत्ता है, 5 है छठा कुत्ता है, इस तरह से। इन दो कौलों की तो अल्लाह तबारक व ताला ने तरदीद फरमाई। और तीसरा कौल बयान किया 7 थे और 8वां कुत्ता था, ये बात बयान फरमाई और इसके बाद इसकी तरदीद नहीं की। इससे ये बात मालूम होती है इशारतन, सराहतन नहीं इशारतन, कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। फिर आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनके तादाद के इल्म को कोई भी नहीं जानता है, तादाद की तायीन को कोई भी नहीं जानता है। कुछ लोग हैं जो इनके तादाद की तायीन कर सकते हैं और वो जानते हैं, इसीलिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा और हज़रत इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते थे कि हम उन लोगों में से है जो वो कलील है, जिनके मुतालिक अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो इनकी तादाद को जानते हैं, तो उन लोगों में से हम हैं। और वो ये कहते थे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। जब उनसे पूछा जाता तो इसी कुरान करीम की इस आयत से तीसरे कौल के ज़रिए से वो इस्तिलाल करते थे कि पहले दो कौल के बाद तो अल्लाह ने उनकी तरदीद की, ये रजमम बिल गैब है, ये अपने जानिब से हांक रहे हैं, इनकी कोई बात ठीक नहीं है।
اور تیسرا جب قول بیان کیا تو اس مقام کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تردید نہیں فرمائی، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ تیسرا قول صحیح ہے، لیکن صراحتاً یہ بات معلوم نہیں ہوتی، اشارتاً معلوم ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقام پر یہ بات بیان فرمائی۔ آگے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دو باتیں بیان کر رہے ہیں کہ دیکھو یہود اور نصارہ آپس کے اندر اختلاف کر رہے ہیں اور مختلف اقوال بیان کر رہے ہیں تعداد کے متعلق، لہذا وہ جب آ کر آپ کے پاس مختلف تعداد بیان کرے تو آپ ان کے ساتھ اس کے تہ تک جانے کے لیے بہت زیادہ تفصیل کے ساتھ اس کے تہ تک جانے کی کوشش مت کرے۔ آپ جب ان سے کوئی جھگڑا کرے تو صرف قرآن نے جتنی باتیں بتلائی ہے اس کو ہی بیان کرے، بس سرسری جھگڑا ان سے کرے، اور سرسری جھگڑے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن نے جو تین اقوال پیش کیے ان تین اقوالوں کو بیان کر کر آپ یہ کہہ دو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراحت کے ساتھ ان کی تعداد کو بیان نہیں کیا، اور تعداد کا جاننا کسی امر شرعی پر موقوف بھی نہیں ہے کہ اس سے کوئی مسئلہ ثابت ہے، نہیں جانیں گے تو اس کے سبب جو ہے نقصان ہوگا دین کا یا ایمان کا، ایسا کوئی مسئلہ نہیں۔ ان کی تعداد کا جاننے پر جو کسی حکم کوئی حکم موقوف بھی نہیں ہے، بلکہ اس سے تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی چیز کو یقین کے ساتھ نہیں جانتا ہے تو اس کو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دینا چاہیے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی آ کر بحث و مباحثہ کرے تو سرسری بحث و مباحثہ کرنا بس، اور سرسری بحث و مباحثہ یہ ہے کہ قرآن نے جو بتلایا ہے اسی کو ان کے سامنے پیش کرنا، زیادہ تحقیق میں پہنچنے کی کوشش نہ کرنا۔ اور دوسری بات قرآن کریم نے یہ بیان کی کہ دیکھو کسی اہل کتاب سے، چاہے وہ یہود ہو یا نصارہ، اور کسی مشرک سے ان کی تعداد کے متعلق کبھی سوال مت کرنا کہ وہ کتنے تھے، اس لیے کہ کسی کو معلوم نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اور کچھ لوگ ہی اس کا علم رکھتے ہیں، اس لیے ان میں سے کسی کو سوال نہ کرنا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت ہم امت کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ اہل کتاب یہودا و نصارہ اور مشرکین سے ان کے معاملے میں، ان کی تعداد کے معاملے میں کوئی سوال نہیں کرے گا۔ ولا تستفتی فیہم منہم احدا، ان کے متعلق ان مشرکین میں سے کسی سے، یہودا اور نصارہ میں سے کسی سے ان کے متعلق سوال نہیں کیا جائے گا۔ یہ دو باتیں آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کی جا رہی ہے۔ اب ان کے تعداد میں جو اختلاف ہوا تھا تو کن میں اختلاف ہوا تھا؟ تو ابھی جو آگے بیان کیا کہ وہ لوگ عمارت کے تعمیر کرنے میں، کہ عمارت تعمیر کی جائے یا مسجد تعمیر کی جائے، اس معاملے میں جب مختلف ہو گئے تو عمارت میں کیا بنایا جائے، کچھ لوگ کہتے تھے کہ تعمیر کی جائے، کوئی ایک مکان بنا دیا جائے، کچھ لوگ یہ کہتے کہ کتبے لگائے جائے اور کتبوں پر ان کے نام وغیرہ لکھے جائے، پھر ان کے نام کیا ہیں اس میں اختلاف ہوا، پھر ان کی تعداد کتنی ہے اس میں اختلاف ہوا۔ تو انہی لوگوں میں اختلاف ہوا، جب انہی لوگوں میں اختلاف ہوا تو ان میں سے ایک نے کہا کہ وہ تین تھے چوتھا کتا تھا، وہ پانچ تھے ان کا چھٹا کتا تھا، ان کے سات تھے اور آٹھواں ان کا کتا تھا، یہ اختلاف ان کے درمیان میں ہوا۔ اور بعض روایتوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نصارہ نجران یہاں مراد ہے، ان کے تین گروہ تھے، ان میں سے ایک جس کا نام ملکانہ تھا، دوسرا یعقوبیہ تھا اور تیسرا نستوریہ تھا۔ تو پہلے والے ملکیہ نے یہ کہا کہ یہ تین تھے چوتھا کتا تھا، یعقوبیہ فرقے نے یہ کہا کہ وہ چار تھے ان کا پانچواں کتا تھا، اور تیسرا جو ہے نستوریہ تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ سات تھے اور آٹھواں ان کا کتا تھا۔ تو گویا ان کے درمیان میں اختلاف ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ لوگ کتنے تھے اس کو خوب اچھی طرح جانتے ہیں، اس لیے آپ ان کے ساتھ جب جھگڑا کرو تو سرسری طور پر جو قرآن نے بتلایا اسی کو بیان کرو، بس زیادہ گہرائی میں جانے کی کوشش مت کرو، بہت زیادہ بحث و مباحثہ خود خرید کرنے کے پیچھے مت رہو۔ اور ان یہودیوں کو بھی معلوم نہیں ہے، نصارہ کو بھی معلوم نہیں ہے، مشرکین کو بھی معلوم نہیں، ان میں سے کسی سے ان کے متعلق کوئی سوال مت کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے والے آیتوں کے اندر بیان فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سیقولون، وہ لوگ کہتے ہیں، تو سیقولون میں کون لوگ کہتے ہیں؟ وہی جو اختلاف کرنے والے تھے وہ، یا نصارہ کے تین گروہ یہ کہتے ہیں کہ ثلاثۃ رابعہم کلبہم، یہ لوگ تین تھے اور ان کا چوتھا ان کا کتا تھا۔ ویقولون خمسۃ سادسہم کلبہم، اور وہ لوگ پانچ تھے اور چھٹا جو ہے ان کا کتا تھا۔ رجمم بالغیب،
अल्लाह ताला फरमाते हैं ये बिन देखे अपनी तरफ से हांक रहे हैं। वयकूलून सबअतुन वसामिनहुम कल्बुहुम, और कहते हैं वो लोग कि ये सात थे और उनमें का आठवां उनका कुत्ता था। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुर रब्बी अअलमु बिइद्दतिहिम, आप कह दीजिए कि मेरा रब उनकी तादाद को खूब जानता है। मा यअलमुहुम इल्ला कलील, उनमें से कोई भी नहीं जानता है मगर थोड़े लोग इसको जानते हैं। और वो कौन लोग हैं? जो लोग कुरान को पढ़ते हैं, उसमें गौर व फिक्र करते हैं, तो उनको ये सिरा मिल जाता है। वयकूलून सबअतुन वसामिनहुम कल्बुहुम के ज़रिए, तो वो लोग जानते हैं। फ़ला तुम्हारी फ़ीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरा, लिहाजा तुम उनके साथ झगड़ा न किए कीजिए मगर सरसरी झगड़ा। यानी जो कुरान ने बतलाया है उसी को बताओ, उसके अलावा ज़्यादा बताने के पीछे मत रहो। वला तस्तफ्ती फ़ीहिम मिनहुम अहदा, और उनके मामले में उन काफिरों में से यहूद और नसारा में से किसी से सवाल मत करो। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। खुलासतन पहली ये बात बयान फरमाई कि बास बादल मौत हक है, इसका यह अकीदा रखो। क़यामत हक है, इसमें कोई शक नहीं है, इसका अकीदा रखो। तीसरी बात ये बयान की गई कि इन लोगों के यादगार के लिए उनके कब्र के पास एक मस्जिद बनाई गई। चौथी बात ये बयान फरमाई कि इनके तादाद के मुतालिक झगड़ा है। कुछ लोग तीन चौथा कुत्ता, पांच छठा कुत्ता कहते हैं, सात और उनका आठवां जो है कुत्ता था, ये कौल बयान किया। और उसके बाद ये बात बयान की गई कि अल्लाह तबारक व ताला उनकी तादाद को खूब जानते हैं, कोई भी उनकी तादाद को नहीं जानता है मगर चंद लोग हैं उसको जानते हैं। फिर फरमाया फ़ला तुम्हारी फ़ी मिला मेरा अनज़ाहिरा, उनके साथ जो है खूब झगड़ा मत करो, सरसरी झगड़ा करो अगर वो तुमसे बाजपुर करने आए। वला तस्तफ्ती फ़ीहिम मिनहुम अहदा, और उनके मुतालिक उनमें से किसी से सवाल मत करो। तो ये कुछ हिदायत अल्लाह तबारक व ताला ने असहाब कहफ के मुतालिक दिए हैं। आज के दरस से अगर हमने इतना भी सबक ले लिया कि अल्लाह तबारक व ताला हमको मरने के बाद उठाने वाले हैं, इसका यकीन जमा लिया, और क़यामत आने वाली है इसमें कोई शक नहीं है, इसका अपने दिल में यकीन जमा लिया, तो हम कामयाब हो गए। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।